तो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो देख सकते हैं ये है हमारे पास मशीन, जो कि एक सिंपल सिलाई मशीन है, सादा मशीन है बिल्कुल, जैसे कि घरेलू आप सभी लोग यूज़ करते हैं वैसे ही हमारी ये मशीन है। तो प्रॉब्लम क्या है इसमें, ये तेज़ तेज़ आवाज़ करती है। अभी तक तो सही चल रही थी, लेकिन कुछ टाइम से ये तेज़ तेज़ आवाज़ करने लगी। शायद आपको भी समझ में आ रही होगी। तो आज हम इसी की कमी ठीक करने वाले हैं। ये तेज़ तेज़ आवाज़ नहीं करेगी, बिल्कुल पानी की तरह अच्छी चलेगी। तो बस वीडियो को लास्ट तक वॉच करते रहें, आप लोगों से गुजारिश है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले क्या चीज़ चेक करनी है, सबसे पहले आपको मशीन को इसे पलटा लेना है। वीडियो को ध्यान से देखें थोड़ा, तभी आपको समझ में आएगा। इस तरीके से आपको थोड़ा ध्यान से देखें वीडियो को। तो आपको क्या चीज़ चेक करनी है, सबसे पहले आपको सबसे पहले बॉबिन, जो ये वाला सिस्टम है इसे नाल बोलते हैं, तो इसे सबसे पहले निकाल लेना है बाहर, तभी कुछ समझ में आएगा कि क्या प्रॉब्लम है। तो इससे सबसे पहले इस डिब्बी को भी बाहर निकाल लेते हैं, देखते हैं क्या समस्या इसमें आ रही है। तो इस तरीके से इसे ओपन कर लें, इस तरीके से ओपन कर लें इसे। गाइस, आप लोग कहाँ से वीडियो देख रहे हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं कि आप लोग कहाँ से विजिट करते हैं और कहाँ से हमारा वीडियो वॉच कर रहे हैं। इस तरीके से दोनों पेंच खोल लें। और ध्यान रखें, पेंचों को सही हिसाब से रखें। और अब इसे खोल के बाहर कर लेते हैं। देख सकते हैं क्या कंडीशन है इसकी, काफ़ी बेहतरीन कंडीशन लग रही है इसकी। तो चलिए, फ़ायदा तो सभी की मशीनों में हो जाता है। तो हमें क्या करना है, अब हमें इसकी समस्या कैसे दूर करनी है, तो इसके लिए हमें क्या करना है, ऐसे रख दें और सबसे पहले एक ब्रश ले लें। तो ध्यान से देखें, इस तरीके से हमने इसे ले लिया और एक हमारे पास ब्रश होना चाहिए। तो ब्रश से हम इस तरीके से क्लीन कर लेते हैं। देख सकते हैं काफ़ी गंदगी इसमें लगी हुई है, और इस तरीके से इसे साफ़ कर लें। इस तरीके से इसे साफ़ कर लेते हैं। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें इस चीज़ को इसे ओपन कर लें, फिर अंदर देखें इसके क्या समस्या है। तो अब सेकंड नंबर इसका है, तो इसे भी चेक कर लें। देख सकते हैं, आपको अच्छे से दिखाई पड़ रहा होगा शायद कि प्रॉब्लम कहाँ पर है। इसकी वजह से ही हमारी मशीन तेज़ तेज़ आवाज़ कर रही थी। देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ से जाती थी मशीन, इस तरीके से चल रही थी और इस तरीके से आवाज़ कर रही थी। तो चलिए अब इसे हटा लेते हैं, बाहर निकाल देते हैं। तो प्रॉब्लम हमारी थी ये वाली समस्या, देख सकते हैं ये वाली प्रॉब्लम थी और इसी की वजह से ये दिक्कत दे रही थी। तो अब हमें क्या करना है, मशीन को थोड़ा, तो ध्यान रखें आपको क्या करना है, थोड़ा सा मशीन वाला क्लीनर इसे यूज कर लेना है। थोड़ा मशीन क्लीनर इसे ले लें, ये हमारा मशीन क्लीनर है। इससे हमारी मशीन क्लीन हो जाती है। देख लेना आप, आवाज़ बिल्कुल ही नहीं देगी, एकदम अच्छे से चलेगी और बढ़िया अच्छे से काम करेगी। तो इस तरीके से इसे ढक्कन को लगा दें। अब थोड़ा इसे भी हमें क्लीन कर लेना है। एक भाई की कमेंट थी कि आप ये वाला ऑयल लगाते हैं तभी आपकी मशीन घिस गई है, एक भाई साहब की कमेंट थी। तो हम आपको दिखाते हैं कि इससे हमें क्या प्रॉफिट मिलती है। इससे हमारी मशीन आवाज़ भी बंद कर देगी बिल्कुल करना, और अच्छी चलेगी। इसीलिए हमने ये वीडियो बनाया है। अब देख सकते हैं इसे हमने क्लीन कर लिया। इसके बाद सभी पुर्जों को अच्छे से इस तरीके से क्लीन कर लें। उसके बाद हमें ऑयल लगाना, बढ़िया वाला एकदम मस्त ऑयल जो हम बनाते हैं वही हम लगा रहे हैं ऑयल।
आप अगर ऑयल बनाना जानते हैं तो अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो आप कमेंट करें, हम आपको लिंक ज़रूर प्रोवाइड कराएंगे। इस तरीके से सभी को क्लीन कर लें। अभी हमारी मशीन में कौन सा ऑयल लगेगा ये भी ध्यान से देखते रहें। चलिए, इसे लगाने के बाद हमें दूसरा ऑयल ज़रूर लगाना है, तभी हमारी मशीन अच्छी चलेगी। तो चलिए हम इसे रख लेते हैं। इस तरीके से आपको रखना है, इस तरीके से। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमने, ध्यान से देख लें कि ये कटी नहीं होनी चाहिए, कटी होगी तो फिर तेज आवाज़ खुद ही करेगी। तो आपको ये वाला ऑयल ले लेना है। जी ऑयल तो अभी सादा ही है, सिंपल जो नारियल वाला ऑयल होता है, कोकोनट वाला, वही है ऑयल। इसे लगाने के बाद हमारी मशीन बिल्कुल नरम हो जाएगी, पानी की तरह चलेगी, बिल्कुल ही क्लीन हो जाएगी। तो अब हमें क्या करना, अभी हमें सभी पार्ट्स को वैसे ही लगा लेना है। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, और कहाँ से हैं आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं। इस तरीके से आपको लगा लेना है। देख लें ध्यान से, दोनों जो कीलें दोनों लगी हुई इनके बीच में ये पत्ती रहनी चाहिए। देख सकते हैं, ध्यान से देखें थोड़ा, इस तरीके से। काम आप सब करवाओ, बहुत बढ़िया तो ये काम। ध्यान से देखें थोड़ा, उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा सही से। तो ये हमने लगा दिया है कुछ इस तरीके से, देख सकते हैं। आपको आवाज़ भी शायद सुनाई पड़ रही होगी। तो चलिए अब हम इसे लगा देते हैं। ये सिस्टम मेरा इस साइड है, तो ये वाला सिस्टम हमें घुमाकर इस साइड कर लेना है, तभी हमारी लग पाएगी। और इस तरीके से हमें कस लेना है, इस तरीके से लगा लेना है। और ये बोल्ट भी लगा लेने हैं, जैसे हमने खोला था वैसे ही हमें बोल्टों को कस लेना है। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट ज़रूर करें, और कहाँ से हैं हमें ज़रूर बताएं, क्या नाम है एक बार ज़रूर कमेंट करके बताएं। हमें अच्छा लगता है कि आप लोगों की हम हेल्प कर पाते हैं। इस तरीके से दोनों साइड के पेंचों को बराबर मात्रा में कसें। ऐसा नहीं एक पहले कस दिया एक बाद में कस दिया, ऐसा नहीं करना, नहीं शटल तिरछी हो जाएगी। तो इस तरीके से। तो चलिए हमने ये कस लिया है। चलिए हम दिखाते हैं आपको कि हमारी मशीन अब आवाज़ कर रही है नहीं कर रही है। देख सकते हैं, पहले ये बहुत तेज़ आवाज़ करती थी। तो ध्यान रखें, जो बॉबिन केस लगाते हैं तो ज़्यादा बड़ा धागा नहीं रखना है, बस थोड़ा धागा रखना है। ज़्यादा लंबा रखेंगे तो भाई इसमें घूम के फंस जाता है। इसकी वजह से ही हमारी मशीन में ये प्रॉब्लम आने लगती है। तो बस आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोगों ने वीडियो देखा, आपको समझ में आया होगा। जो भी बात ना समझ में आई हो आप कमेंट कर सकते हैं, लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।